السلام عليكم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد برادران الإسلام دنیا میں انسانوں کے ذمے اللہ تبارک و تعالی نے دو کام لگائے ہیں. ایک کام یہ ہے کہ اپنی ذات میں اللہ تبارک و تعالی کی مرضی والی صفات پیدا کرنا تاکہ ان سے اللہ کی مرضی والے اعمال صادر ہوں. اور اللہ پاک کی مرضی والے اعمال صادر ہونا اللہ کی مرضی کے مطابق, اور اللہ پاک کی مرضی کے مطابق اعمال صادر ہونا انسان کے ظاہری اعمال سے, انسان کے اعمال جس سے ظاہر ہوتے ہیں اس وہاں پر بھی, اور جہاں اس کے اعمال ظاہر نہیں ہوتے بلکہ خود اس کے اندرونی میں ہوتے ہیں وہاں پر بھی. ہم سے جو عمل صادر ہوتے ہیں, ظاہر ہوتے ہیں, ہم جو عمل کرتے ہیں, کچھ عمل وہ ہیں جس کو دوسرے لوگ دیکھ سکتے ہیں, جان سکتے ہیں, اور کچھ عمل وہ ہیں جن کو دوسرے لوگ دیکھ نہیں سکتے, جان نہیں سکتے. وہ خود ہمارے اپنے اندر ہوتے ہیں, اپنے اندر کا عمل ہے, وہ اس کو کوئی دیکھتا نہیں. مخلوق میں سے, انسانوں میں سے کوئی اس کو دیکھتا نہیں. تو جس بندگی کا ہم سے مطالبہ ہے, ہمیں حکم دیا گیا ہے, اور ہماری کامیابی کو جس بندگی سے جوڑا گیا ہے, وہ بندگی ہے جس میں نظر آنے والا دین اور نظر نہ آنے والا دین دونوں شامل ہیں. قرآن پاک میں وذروا ظاہر الاثم وباطنہ, چھوڑ دو تم ان گناہوں کو جو ظاہر میں ہیں اور چھوڑ دو تم ان گناہوں کو جو باطن میں ہیں. ان الذین یکسبون الاثم سیجزون بما کانوا یقترفون, جو لوگ ان گناہوں کو اختیار کرتے ہیں چاہے وہ کھلے ہوئے ہوں چاہے وہ کھلے ہوئے نہ ہوں, اس کا وہ ضرور بدلہ دیے جائیں گے, بھگتنا پڑے گا اس کو. تو دنیا میں اصل ذمہ داری انسان پر اس کی ہے, اور جتنی دوسری ذمہ داریاں ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں. مثلا بچوں کے حق اگر کسی نے ادا نہیں کیا تو اس سے اللہ تعالیٰ کے یہاں مطالبہ ہوگا, مواخذہ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ حق ادا کرنا اللہ کا حکم تھا, بس اس وجہ سے ہے. ورنہ فی نفسی بچے کی ذمہ داری نہیں ہے, حکم کی وجہ سے ہے وہ ذمہ داری. بیوی کے حقوق اللہ پاک کے حکم کی وجہ سے ہے, ماں باپ کے حقوق اللہ پاک کے حکم کی وجہ سے ہے. ان کا حکم ہے کہ بھائی ہم نے یہ فرض بنایا ہے, اس کو پورا کرو. اور ہمارا دماغ یہاں آ کے پھنس جاتا ہے کہ چونکہ یہ اللہ کا حکم ہے اس لیے پورا کرنا ہے, اور بقیہ دوسری چیزوں میں اللہ کا حکم یاد نہیں آتا, وہاں گڑبڑ ہو جاتی ہے. حکم کی وجہ سے اگر کر رہے ہیں تو میں حکم تو دوسری اور جگہوں پر بھی ہے, وہاں کیوں نہیں کرتے ہو؟ تو علماء نے فرمایا کہ وجہ اس کی ہے کہ اللہ کے حکم کی وجہ سے بیوی بچوں سے جڑا ہوا نہیں ہے بندہ, اغراض کی وجہ سے جڑا ہوا ہے, اپنی غرضیں جڑی ہوئی ہیں وہاں پہ, اور طبیعت کی وجہ سے جڑا ہوا ہے کہ تبان کشش ہے, اللہ کی وجہ سے نہیں جڑا ہوا ہے. کوئی اپنے ماں باپ اولاد کو اللہ کی وجہ سے نہیں پالتا, میں اللہ کی وجہ سے پال رہا ہوں, طبیعت کی وجہ سے پالتا ہے کہ ذاتی طبیعت میں ہے وہ چیز پالنے کا. تو ہمیں جو حکم ہے وہ اللہ پاک کی بندگی کا ہے, اللہ کے بندے بنو, اور ہمارے لیے بندے بننا ہی سب سے بڑا کمال ہے. جس نے بندے بننے میں اپنے کو کامل کیا, بندگی میں کمال پیدا کیا, اس نے انسانیت میں کمال پیدا کیا. اور جس کے اندر بندگی میں جتنی کمی ہے اس کے اندر انسان ہونے میں اتنی کمی ہے, اس کے انسان ہونے میں اتنی کمی ہے. بظاہر بہت سے لوگ پورا انسان نظر آتے ہیں,
और देखने वालों को अच्छे इंसान नजर आते हैं अपनी शक्ल के एतबार से भी और अपनी सिफात के एतबार से भी, लेकिन हकीकत के एतबार से वो अल्लाह पाक के यहां जानवर से बदतर होते हैं। जानवर नहीं होते, जानवर से भी बदतर होते हैं। जानवर कुछ भी नहीं उनके मुकाबले। तो मेरे दोस्तों, असल चीज अल्लाह पाक की बंदगी है। बंदगी के अंदर अल्लाह का जो हुक्म है, जो हमें अपने आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से मालूम होगा, उसका इल्म भी और उसका अमल भी। उसका इल्म भी उन्हीं से मालूम होगा, अकल से नहीं होगा, और उसका अमल भी उन्हीं से मालूम होगा, अकल से नहीं होगा। इस इल्म का ये अमल हो सकता है, नहीं, इस अमल का तरीका भी है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस इल्म को दिया है उसका अमल दिया है, याद रख लीजिए। और बारीकियों में ये बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक को पढ़कर सुनाया सहाबा को, अल्लाह ने ये वही फरमाई है। खुद सरकार लिखते नहीं थे, सबको पता है, बिल्कुल ही नहीं लिखते थे। यही ये कुछ लिख लिया कुछ नहीं लिख लिया वैसा नहीं, बिल्कुल ही नहीं लिखते थे। वसाइल इल्म से आपको मुस्तगनी रखा गया है कि जितने मीन्स हैं इल्म के उनसे आपको मुताल्लुक होने की जरूरत ही नहीं है, उसके बगैर ही सब कुछ है आपके पास। लिखते बिल्कुल नहीं थे, लेकिन चूंकि आपने लिखने का इल्म दिया कि कुरान पाक को लिखो, तो लिखने का अमल दिया है आपने। कुरान पाक के अल्फाज को अमूमन जैसे अरब लिखा करते हैं वैसे नहीं लिखा जाता था, जैसे सरकार बताते वैसे लिखा जाता था। इसलिए कुरान पाक का जो रस्मुल खत है, रस्मुल खत का मतलब है लिखने का जो अंदाज है वो वैसे ही लिखना पड़ता है जैसे कुरान पाक ने मुतय्यन किया है, अपनी तरह से नहीं कर सकते। मसलन रहमान है, पढ़ने में क्या है, रहमान रा हा मीम अलिफ नून रहमान है ना। कुरान पाक में ऐसा लिखने की इजाजत नहीं, मीम पे खड़ा जबर देके लिखना पड़ता है, मीम पे खड़ा जबर देके लिखते हैं रहमान। उसका रस्मुल खत होता है, उसको लिखने का स्टाइल वो भी मुतय्यन है इस्लाम में। उसके ऊपर किताबें लिखी हुई है कि कुरान पाक का रस्मुल खत कहां क्या है। जिस इल्म को आपने दिया है उसके अमल को आपने दिया है, उस इल्म को भी मोहतात तरीके पर लेना है और उसके अमल को भी मोहतात तरीके पर लेना है। और जिसने वो चीज ले ली उसने दीन को लिया, बकिया नहीं लिया किसी ने भी। और जो जाहिरी है वो भी, और जो बातिनी है वो भी। जाहिरी जो हमें भी नजर आते हैं, सबको भी नजर आते हैं, बातिनी वो हमें सिर्फ समझ में आते हैं, हमें भी बाहर नजर नहीं आते, और दूसरों को तो नजर आने का सवाल ही नहीं। अल्लाह पाक फरमा रहे वो भी छोड़ना होगा, बंदगी का एतबार उसी में है। वज़रू ज़ाहिरल इस्म व बातिनहु, छोड़ दो तमाम जाहिरी गुनाहों को भी और तमाम बातिनी गुनाहों को भी। इन्नल्लज़ीन यक्सिबून अल-इस्म, जो लोग गुनाहों को इख्तियार करेंगे, सही जिज़ौना बीमा कानू या पतारीफून, जिसका वो इर्तिकाब कर रहे हैं उसका उन्हें बदला मिलेगा। बातिनी बंदगी क्या होती है और जाहिरी बंदगी क्या है? जिस अमल में ख्वाहिश शामिल हो जाएगी, चाहे वो अमल शक्ल सूरत के एतबार से जाहिर में अच्छा ही हो, वो गुनाह हो जाता है जाहिर में भी, क्योंकि उसमें बातिनी गंदगी शामिल हुई है, नीयत की खराबी। और बातिनी गंदगी के अंदर अमल भी खराब होता है, नीयत भी खराब होती है। हर अमल का एक बातिन भी होता है, हमारा एक जाहिर बातिन है, अमल का भी एक जाहिर बातिन होता है। वो अमल अपने जाहिर बातिन से सही होना, हम अपने जाहिर बातिन से सही होना। और जाहिर बातिन के अंदर जाहिर जो होता है ये इसके दूसरे लोग शाहिद होते हैं, जाहिर के दूसरे लोग गवाह होते हैं। और जिस अमल के गवाह होंगे उस अमल को छोड़ा नहीं जाएगा, जिस अमल के गवाह होंगे, क्योंकि मखलूक गवाही देगी कि हमने आपके साथ बदतमीजी करते हुए मुशाहिदा किया है, अल्लाह पाक फरमाएंगे इसे सजा भुगता दो उसको। गवाही देने के बाद में चीज पकड़ में आ जाती है, इसीलिए हदीस शरीफ में आता है कि जिसकी सत्तारी दुनिया में हो जाती है जिन गुनाहों की,
अल्लाह पाक आखिरत में भी उसकी सत्तारी फरमा देंगे, यार किसी ने नहीं देखा, जा छोड़ दे रहा हूं, माफ कर दे रहा हूं, मैं ही जानता हूं सिर्फ, और मैं ही छुपाता था तुझे। जिन अमाल की लोगों ने देख लिया है तो दो लोग उसका प्रूफ पेश कर रहे हैं, ये तो मीजान आदल है, इंसाफ के तराजू है, बाल की खाल है यहां पे। इसलिए जाहिरी गुनाह को छोड़ने में बहुत ज्यादा अहमियत है, ताकत और तासीर के एतबार से बातिनी गुनाह को ज्यादा अहमियत है, लेकिन एहतराम शरीयत के एतबार से जाहिरी गुनाह को बहुत ज्यादा अहमियत है। जाहिरी गुनाह जो है वो अल्लाह तबारक व तआला से बगावत का इजहार है, सरकशी का इजहार है कि जो हम तो जो आपसे हो सकता है कर लो, हम नहीं करते। हम अल्लाह मियां को ऐसे चैलेंज करें जो आपसे हो सकता है कर लो, थोड़ा सा हुकूमत को बोल के देखें फिर कैसे चलने जबवाती है। अल्लाह पाक का मामला तो अल्लाह पाक का है। जाहिर गुनाह जो है वो इजहार बगावत है, और इजहार बगावत को अल्लाह पाक बहुत ही नापसंद फरमाते हैं। अरे ठीक है, तो अंदर से गंदा संदा जैसा भी है, लेकिन जाहिर में तो मेरा बंदा दिख, मेरे हबीब का गुलाम नजर आ, ये क्या बेहूदगी तुमने की हुई है? मेरे हबीब को तो ना दुखा, मेरे उनका दिल तो ना दुखा। हर हफ्ते में दो मरतबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी उम्मत की अमाल पेश किए जाते हैं ये हदीसों में, और अपनी उम्मत की अमाल को देखकर सरकार को बहुत ही तकलीफ होती है जब उसमें गुनाहों की कसरत होती है, रंजीदा होते हैं। एक साहब अपनी रीश बना रहे थे, दूसरे साहब आ गए घर में। उस जमाने में इतना रिवाज आम नहीं हुआ था इसका, कोई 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 करने लगा था, क्योंकि पहले मुसलमान बिल्कुल नहीं करता था इसको, मुसलमान के जहन में नहीं था कि ऐसा किया जा सकता है, उसको तो सिखाया गया बाद अब तक। तो कहने के आगा रीशुई तराशी, फारसी वाले किसी को भी साहब बोलना होता है तो आगा कहते हैं, आगा रीशुई तराशी, आप बाल बना रहे? उन्होंने कहा कि रीशमी तराशम, दिले कसरा नमी तराशम, दिले कसरा नमी खराशम, मैं रीश बना रहा हूं, किसी का दिल तो नहीं खुजा रहा हूं ना, किसी का दिल तो नहीं छील रहा हूं, अपना रीश छील रहा हूं। बस वो थे कोई अल्लाह वाले, मौका था, बात लगानी थी, यानी कि बला दिले रसूलुल्लाह मी खराशी, तू तो अल्लाह के रसूल का दिल छील रहा है, तू समझता है कि तू चेहरा छील रहा है? तकलीफ होती है सरकार को, मेरी उम्मत देखने में भी वफादार नहीं दिख सकती, कैसी बात है? देखने में मेरे अपने नहीं दिख रहे हैं, देखने में मेरे अल्लाह के नहीं दिख रहे हैं, क्या है ये, क्या करना चाहते हैं लोग? आम इंसान को तकलीफ होती है तो अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कितना दिल नहीं दुखता? लिबास में, वजाकता में, शक्ल सूरत में, खाने पीने में, घरों के अंदर, घरों के तर्ज जिंदगी में, अपनी तहजीब और कल्चर में, गैरों के तरीके पर खुश। नहीं, इस्लाम में ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, सख्ती नहीं। आपने पूछा तहकीक की उलमा से कि इस्लाम में है ही नहीं है, ना हो तो आपको इजाजत है, थी हो तो फिर कब कब तक छोड़ना है? छोड़ना तो है ही ना, एक दिन अपनी पुरानी तहजीब पे आना है ही अपने को। एक दिन कहीं हो आप, अमेरिका में होने की, सुरैया में होने की, चांद पे होने की कैद नहीं है, मरीख में होने की कैद नहीं है, हमें अपनी तहजीब पे आना है। हमारे रहने का स्टाइल वो होगा जो सरकार ने हमें सिखाया है और साहबा ने उसको इख्तियार किया है। हमारी तहजीब, इस्लामी जो तहजीब है, उस पर आना है मुझे आपको। और एक बात मैं बता दूं कि जैसे जैसे मजहब में शोर ज्यादा होगा, लोग हमारी नस्ल दीन की तरफ आएंगे ना, अल्लाह की कसम अपने मां बाप पे थूकेंगे जिनके घरों में इस्लामी तहजीब नहीं होगी। अपनी औलाद से थुकवाना चाहते हो? कैसे लोग थे यार, ये कैसा कर बालों का, जब आदमी का इन्वायरमेंट चेंज हो जाता पूरा, तो उसको समझ में नहीं आती पिछली बार। हमें अपनी तहजीब पे आना होगा, और याद रख लीजिए, हमारी तहजीब की हिफाजत में, हमारी सकाफत की, हमारे कल्चर की हिफाजत में, हमारे अपने दीन की भी हिफाजत है, बल्कि दीन की हिफाजत उसमें है।
बहुत से लोगों ने यह समझा कि अकीदे अच्छे रहे तो ठीक है, नमाजें पाबंदी से हो गए तो ठीक है, बस इस्लाम में बहुत ज्यादा सख्ती नहीं है। वो मुर्तद हो गए हैं जिन लोगों ने 50 साल पहले यह जहन लिया, 50 साल के बाद वो और उनकी नस्ल मुर्तद है। और हाथ कंगन को आरसी नहीं, ऐसे हजारों ने लाखों फैमिली आपको दिखाए जा सकते हैं, अपनी आंखों से देख लो और समझ जाओ। और इंडिया पाकिस्तान के नहीं, वो जिनकी जुबान में कुरान पाक नाजिल हुआ, जिनकी कौम में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए पैदा हुए, सारी जिंदगी जिनकी तर्जुमा जिनकी जुबान में इस्लाम के दीन की तर्जुमानी होती रही, उस कौम में जिनके आबा व अजदाद अरसे दराज तक किसी बुत परस्ती और शिर्क के नमूने को भी नहीं देखे, ऐसा पाक साफ हुआ माहौल, उनकी औलादों में इर्तदाद क्यों फैल रहा है, दीन से दूरी क्यों फैल रही है, दूसरे मजहब पे चलना क्यों हो रहा है, दहरिये क्यों निकल रहे हैं, खुदा और रसूल के मुनकिर क्यों पैदा हो रहे हैं। उसके असबाब में से एक सबब अपने कल्चर और सकाफत से दूरी भी है, बल्कि ये बड़ा सबब है। अल्लाह तबारक व तआला ने एक निजाम दिया है, तो हमें अपने तहजीब पे आना है, अपने कल्चर पे आना है, अपने सकाफत पे आना है। बजाहिर उसमें छोटापन लगता है, क्योंकि इस्लाम ने बड़ेपन को मना किया है, इसलिए उसने कल्चर वैसा दिया है। जो प्रॉब्लम है वो ये है, असल में हर आदमी अपने बड़ेपन को जो शो करना चाहता है, अपने इमेज जो जाहिर करना चाहता है, इस्लाम चूंकि उसको पसंद नहीं करता, इसलिए उसने जो सकाफत दी है उसमें बराबरी शो होती है। एक ही सब में खड़े हो गए महमूद अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, सब आते हैं मस्जिद में, सब नीचे बैठ जाते हैं, सब पढ़ते नमाज, सब सजदा करते हैं। अब तो ये कुर्सियों का भी थोड़ा रिवाज हो गया, बुड्ढों के लिए, घुटने वालों के लिए, वरना इसका कहा रिवाज था पहले कि भाई कुर्सी पर भी बैठ के नमाज होती है, और कुर्सी पर बैठ के नमाज उसकी होती है जो बैठ के नमाज ना पढ़ सकता हो, जो बैठ के पढ़ सकता हो उसकी कुर्सी पे नहीं होती, क्योंकि बैठ के सजदा रुकू किसी दर्जे में हो सकता है जो कुर्सी में नहीं होता, बिल्कुल ही घुटने का मसला है, कुर्सी पे ही बैठना पड़ता है, वो माजूरी अलग है। तो हमारा कल्चर इस टाइप का है, क्योंकि तो हमें ये तर्ज जिंदगी दूसरी चीजों में भी दी गई है, हमें इस वजह से कबूल नहीं होती वो चीज की, यार एक ही किस्म का पहनावा होगा, एक ही किस्म के खाने का स्टाइल होगा, एक ही किस्म के लिविंग स्टाइल होगा, तो दिक्कत कैसे आएगी हमारी दौलत, हमारी शान, हमारी बिरादरी, हमारी कौमियत, ये खन्नास भरा हुआ है दिमागों के अंदर। और इस वसवास के, इस खन्नास के वसवासे से अल्लाह पाक ने पनाह सिखवाई है, मीन शरुल वसवास खन्नास, खनासा के माने असल छुपकर किसी चीज के ओल होने के आते हैं, खन्नास माने छुपके हमला होना, जाहिर है कि ये चीज छुपी हुई है अंदरून में। तो हमें अपने आप को, अपने जाहिर को दीन पे लाना है, इसमें सकाफत में भी, कल्चर में भी, दूसरी और सब चीजों के अंदर भी, और उसमें जो इल्मी गलती है वो दूर करना। बहुत से लोगों को कंफ्यूजन है, असल में फैलाया गया है ऐसा कंफ्यूजन, और बहुत से लोगों के साथ में मसला आदत का है, बचपन से आदत हो गई, किसी ने बताया नहीं था, किसी ने समझाया नहीं था, माहौल ही नहीं मिला। बहुत कम लोगों के साथ में जानबूझकर बगावत का इजहार है अपने नबी के साथ और अल्लाह के साथ, इल्ला माशाल्लाह ही होगा, कोई बहुत ही फलसफा पढ़ के डहरिया बन गया, उसके दिमाग में ऐसी बात आई तो ऐसा हो सकता है, वरना मुसलमान अल्लाह से मैं बगावत करना चाहता हूँ, अल्लाह के नबी की मुखालिफत करना चाहता हूँ, इस जहन से सरकार की मुखालिफत नहीं करता, मगर उसको ये मुराकबा करना चाहिए कि तू सोच तो नहीं रहा है लेकिन कर क्या रहा है भाई, क्यों कर रहा है, छोड़ इसको, क्या रखा है इसमें, ये तकब्बुर, ये गुरूर, ये कब तक निभेगा, ये सब हक में मिलने वाला है, और जिन लोगों के खातिर होता है वो भी मिलने वाले हैं, तो फिर क्या फायदा है इस नखवत और गुरूर का, इस तरीके से लाना है अपने आप। इसी वजह से बुजुर्गों की सोहबत में रहने को फरमाते हैं कि अल्लाह वालों की सोहबत में ये हिम्मत पैदा होती है, और ये अल्लाह जो होते हैं जिनका ताल्लुक अल्लाह से होता है, जब उनके पास आदमी आना जाना रखता है, उनकी बातें सुनता है, वो जिनकी बातें सुनाते हैं उनकी सुनता है,
तो हर चीज से आदमी असर लेने का चूंकि आदी है, तो उससे ये हिम्मत डेवलप होती है। और एक हिम्मत चाहिए मुसलमान को जिस बुरे रास्ते पर पड़ चुका है उसे पीछे आने के लिए। टाइम लगता है बहुत, तबीयत चाहती नहीं, हिम्मत होती नहीं, शर्मिंदगी जाती नहीं, और शर्मिंदा हो जाऊंगा कि मैं इतने दिन से बेवकूफी कर रहा था, ये चीज होती। फिर एक वक्त आता है जब जहां आदमी जाके सरेंडर होता है, उसको पता चल जाता है कि अब क्या मैं क्या, मेरी हैसियत क्या, चुपीती चुपीती कर जान दो भाई, कोई क्या समझता समझन, तो वो चीज उसको करवाती है। बुजुर्गों की सोहबतों का जो जिक्र होता है, औलिया अल्लाह के पास जाने का, औलिया अल्लाह की जो फजीलत हदीसों में आई है, कुरान पाक में बयान की गई है, उनकी जो शख्सियत है उसके उसकी वजह खास है, अल्लाह के अहल हैं वो, अल्लाह के घर वाले हैं, एक एतवार से एक ताबीर है, उसका एक खास असर होता है। और जो बाकी नहीं है वो भी मेरे दोस्तों छोड़ देने का है, हसद है, किब्र है, रियाकारी है, औजुब है, अपने को अच्छा समझना है, अपने को अच्छा समझने की इस्लाम इजाजत नहीं देता। ये कैसी अजीब बात है, किसी आदमी को यह हक नहीं है कि वो कहे मैं बहुत अच्छा हूं, किसी को हक नहीं है। जब कयामत में फैसला हो जाएगा तुम्हारे बारे में अच्छा होने का, जब बोलना, जब तक यह फैसला ना हो तुम्हें यह बोलने का हक नहीं है, क्योंकि अच्छा वो है जो अल्लाह के पास अच्छा हो और वो वहां जाके पता चलेगा, बुरा वो है जो अल्लाह के पास बुरा हो, वहां जाके क्लियर होने वाली है बात। जब तक तुम्हारा क्या, जब तक मेरा क्या, जब तक मेरा कुछ भी नहीं, मैं कुछ कह ही नहीं सकता अपने बारे में। एक आदमी से आप पूछिए जिसका अभी ग्रीन कार्ड का इंटरव्यू आया हुआ मसलन, आप बोलेंगे आप तो यहाँ के ग्रीन कार्ड होल्डर हैं, आप तो अमेरिकन हैं, आप तो सिटीजन हो गए, कहेंगे नहीं भाई अभी तो अभी मेरा इंटरव्यू नहीं हुआ है, इंटरव्यू होने वाला है, इंटरव्यू का जो है क्या आंसर आता है वो देखते हैं, उसके पहले मैं कोई हुक्म नहीं लगा सकता कि मैं अमेरिकन हूं क्या नहीं हूं, सिटीजन हूं क्या नहीं हूं। अच्छा होना बुरा होना बुरा है, तय होने वाला है, अपने को अच्छा नहीं समझ सकते, क्योंकि जो अच्छा समझता है तभी कहानियां निकलती हैं, दूसरे से अफजल नहीं समझ सकते, जो अफजल समझ सकते फिर कहानियां निकलती हैं, फिर रियाकारी नहीं कर सकते, उजुब नहीं कर सकते, हसद नहीं कर सकते, तमा नहीं कर सकते, लालच नहीं कर सकते, बेमरोगती नहीं कर सकते, बुजदिली नहीं कर सकते, बखालत नहीं कर सकते। और ये गुनाह जो है ना, शराब पीना, मर्डर करना, सूद खाना, रुश्वत खाना, जुआ खेलना, वो जो गुनाहों का लेवल है उससे ज्यादा इनका लेवल है, उससे बड़ा लेवल है, उससे बड़ा लेवल होता है। शराबी, कबाबी, जुआरी, सूदखार, उसका जो लेवल होता है क्या, ये क्या इंसान है, इंसान है कोई? तो ये हसद और किब्र और नखवत और उजूब और रियाकारी और हिर्स और तमा और लालच और बेमरोगती और बुजदिली और बखालत, ये जितनी सिफात है जिनको गंदगी कहते हैं बात इनकी, ये दोनों होने में एक ही बात है, बल्कि ये आदमी ज्यादा गंदा शुमार होता है इस्लाम की नजर में। अब देखो कितने हम गंदे, कितनी गंदगी भरी हुई हमारे पास, फिक्र करनी चाहिए इसकी। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए।